इस तरह का वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करें। हेलो फ्रेंड, गाइड फॉर अल्टीमेट वीडियोस में आपका स्वागत है। तो आज हम अनबॉक्सिंग करने जा रहे हैं Realme 2 Pro का। मैंने मंगवाया है फ्लिपकार्ट से। इसका प्राइस है 15,990 रुपये। 6GB रैम है, 64GB इंटरनल है। तो चलिए शुरू करते हैं इसे अनबॉक्स करके और देखते हैं इसके अंदर क्या क्या कंटेंट हमें मिलते हैं। तो बने रहिए इस वीडियो में और एंड तक देखिए। तो ये है हमारा फ्लिपकार्ट का बॉक्स। तो चलिए शुरू करते हैं। ये रहा हमारा बॉक्स। ये हमारा वारंटी पेपर। इसे रखते हैं साइड में। और ये हमारा काफ़ी अच्छा पैकिंग किया गया है, सील है। तो इसे अब हम हटाते हैं। और इसे भी रखते हैं हम साइड में। तो इसके कुछ डिटेल्स हैं। Realme 2 Pro आप 6GB रैम है, 64GB रोम है और ब्लैक सी है, ब्लैक कलर का है। ये हो गया ओपन। छोटा सा बॉक्स दिया गया है इसके अंदर। और ये है हमारा टीपीयू कवर। तो ये रहा हमारा सिम एजेक्टर। और ये है हमारा फ़ोन। और इसके अंदर क्या है, तो हमें एक चार्जर मिल जा रहा है जो आपका 5 वोल्ट 2 एम्पियर का है। और ये है आपका USB केबल जो डेटा ट्रांसफ़र और चार्जिंग के काम आता है। और इसके कुछ ये यूज़र गाइड है, आप पढ़ सकते हो। तो इसे भी रखते हैं साइड में। और ये रहा हमारा फ़ोन। आप देख सकते हैं काफ़ी खूबसूरत है, काफ़ी अच्छा है। तो चलिए इसे स्टार्ट करते हैं। तो ये रहा आपका Realme का ब्रांडिंग। और हमने कर लिया सेटअप कंप्लीट। फर्स्ट इम्प्रेशन काफ़ी अच्छा फ़ोन है। और अब देख सकते हैं बहुत कम ही बेजल है इस फ़ोन में। डिस्प्ले हमें देखने को मिल जाता है 6.3 इंच का फुल HD डिस्प्ले। डिस्प्ले में आपको कोई भी दिक्कत नहीं होगा यूज़ करने में। काफ़ी अच्छा है, काफ़ी वाइब्रेंट कलर है। और यहाँ पे दिया गया है वाटर ड्रॉप नॉच, जिसके अंदर आपको दिया गया है 16 मेगापिक्सल का फ्रंट फेसिंग कैमरा। और ये है आपका एयरपीस। ऊपर की बात करें तो हमें ऊपर में मिल जाता है माइक कॉन्स्टेलेशन। नीचे की बात करें तो हमें नीचे मिल जाता है स्पीकर ग्रिल। ये है आपका USB पोर्ट। और ये है आपका 3.5 ऑडियो जैक। और ये है आपका पावर की। और ये है आपका वॉल्यूम की। पीछे की ओर देखने को हमें मिल जाता पॉलीकार्बोनेट का प्लास्टिक बॉडी जो हमें ग्लास की फिनिशिंग जैसा दिखता है। और ये है आपका डुअल कैमरा जो 16+2 है। और ये है आपका LED फ्लैश। और ये है आपका फिंगरप्रिंट सेंसर। फ़ोन में हमें 3500 mAh की बैटरी मिल जाती है। और इसके अंदर देखते हैं क्या डेडिकेटेड माइक्रो SD कार्ड स्लॉट लगा सकते हैं कि नहीं। इसे हम ओपन करते हैं। और यहाँ पे तो जी हाँ, आप 2 सिम कार्ड और एक SD कार्ड लगा सकते हैं। तो हम इस कवर को लगा कर देखते हैं कैसा दिखता है फ़ोन। तो ये देखिए काफ़ी अच्छा है, काफ़ी सॉलिड है, काफ़ी खूबसूरत है। और इसकी सॉफ्टवेयर वर्जन का बात करें तो चलिए देखते हैं। अबाउट, ये रहा इसका अबाउट सेक्शन। तो आपका कलर OS वर्जन है 5.2
एंड्रॉयड वर्जन है 8.1.0। प्रोसेसर आपका क्वालकॉम स्नैपड्रैगन 660 है, ऑक्टा कोर प्रोसेसर है, रैम 6GB है। स्टोरेज की बात करते तो 64GB स्टोरेज है। और आपका सिक्योरिटी पैच लेवल है 5 सितंबर 2018। तो चलिए देखते हैं इसका फिंगरप्रिंट सेंसर किस तरह से वर्क करता है। तो टैप अनलॉक, तो ये देखिए टैप अनलॉक, टैप अनलॉक, टैप अनलॉक। तो अब इसका फेस लॉक देख लेते हैं किस तरह से वर्क करता है, किस तरह से परफॉर्म करता है। तो मैं अभी इसके तरफ देख रहा हूँ तो इंस्टेंटली लॉक खुल जा रहा है, काफ़ी अच्छा वर्क कर रहा है। तो चलिए अब हम कैमरा टेस्ट करते हैं। तो कैमरा में मैंने कुछ सैंपल लिया है। तो ये है आपका बैक कैमरा जो 16+2 है, नॉर्मल फ़ोटो है, देख सकते हैं आप, काफ़ी अच्छा डिटेलिंग्स है। और यही मैं फ्रंट कैमरा की बात करूँ तो ये आपका 16 मेगापिक्सल का है, इसमें भी आप देख सकते हैं काफ़ी डिटेलिंग आई हुई है। तो कैमरा में कोई प्रॉब्लम नहीं है, कैमरा बहुत अच्छा है। हेलो फ्रेंड, अगर इस चैनल पे आप नए आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलें, वीडियो को लाइक करें, वीडियो को शेयर करें और नोटिफिकेशन बेल को जरूर प्रेस करें। थैंक्स फॉर वॉचिंग, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।